अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपको दिखाएंगे टी शर्ट की अनबॉक्सिंग जो कि 24 पीस की है। वीडियो का अंत तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें और घंटी के बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलती रहे। आज आपको टी शर्ट की वीडियो बना के दिखा रहे हैं। इसकी अनबॉक्सिंग देखें आप। इसमें जो है अनबॉक्सिंग के अंदर आप ये देख सकते हैं कि इसमें एक ये लार्ज बड़ी प्लेट है जो केक सर्व के लिए होती है, और फिर इसमें ये वाली 6 क्वार्टर प्लेट्स आ गई। इसकी बहुत ही खूबसूरत सी पैकिंग में है कि आप पैकिंग चेक कर सकते हैं। इसमें आप चेक करें, इस तरह की 6 क्वार्टर्स हैं, 6 सॉसर हैं, 6 कप्स हैं। इसमें 6 कप्स की पैकिंग आप देखें बिल्कुल सेफली है। इसके बाद ये मिल्क कप है, ये इसके लिए देखा इसका शुगर पॉट है, और इसकी कैटल आप देखें बहुत ही खूबसूरत सी कैटल है। आपको कंप्लीट दिखाते हैं, देखें ये इसकी कंप्लीट टी शर्ट है, ये आप चेक करें। और फिर इसमें देखिए इसकी पैकिंग बिल्कुल बहुत अच्छी है, बहुत खूबसूरत है। किसी को गिफ्ट देना हो तो आप उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। और इसकी पैकिंग का ये भी दे सकते हैं, आपको अलग से पैकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो खुद का अपना ही डब्बा बहुत अच्छा बना हुआ है। कलर कॉम्बिनेशन डब्बे की बहुत अच्छी है।